नमस्कार, मैं डॉक्टर रत्नेश आपका स्वागत है आपके अपने होम्योपैथी चैनल वेटनरी होम्योपैथी पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पशु के खांसी की समस्या कफ कोल्ड इन कैटल में बहुत ही अच्छा लाभ करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पशु के खांसी की समस्या कफ कोल्ड इन कैटल में जब छाती में बलगम भरा हो पर कठिनाई से निकले, छाती में घड़घड़ाहट हो, ठीली बलगम भरी खांसी हो मगर बलगम निकल न पाती हो, जीभ सफेद हो, खांसी ब्रांकियल भाग से अधिक हो, गीली खांसी हो, अधिक मात्रा में म्यूकस निकलता हो और पशु के खांसी में दर्द हो तो होम्योपैथिक मेडिसिन एंटिमटाल्ट बहुत ही अच्छा काम करता है। इस दवा का प्रयोग 200 पोटेंसी में एंटिमटाल्ट 200 बड़े पशुओं खासकर गाय भैंस में 5 से 10 बूंद की मात्रा में दिन भर में 2 से 3 बार स्थिति और आवश्यकता अनुसार प्रयोग करने से पशु के खांसी की समस्या कफ कोल्ड इन कैटल उपरोक्त लक्षणों में बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। ये दवा होम्योपैथिक मेडिसिन एंटिमटाल्ट होम्योपैथिक चिकित्सक, होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर या ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर 30 ml के पैक में लगभग 100 रुपए की कीमत में आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों, ये था पशु के खांसी की समस्या कफ कोल्ड इन कैटल में बहुत ही अच्छा लाभ करने वाली बेहद इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन एंटिमटाल्ट। दोस्तों, आशा है वीडियो आपको पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई जानकारी, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।